फ्रेंड्स, ये है Hyundai की बहुत ज़्यादा बिकने वाली कार Hyundai Aura। इसको अगर हम अनलॉक करते हैं तो आवाज़ आता है ऐसे, अगर लॉक करते हैं तो आवाज़ आता है। क्या करें अगर समझो हमें ये कार रात में 2 बजे या 3 बजे निकालनी है घर से, तो देखिए बिना आवाज़ करे इसको कैसे खोलें। चाबी है, इसको ओपन कीजिए एंड देन फ्रॉम हियर जस्ट ओपन इट। ओपन हो गए। फिर से लॉक करके दिखा देता हूँ। लॉक हो गया। प्लीज़ बताना कमेंट्स में कि वीडियो आपको यूज़फुल लगा कि नहीं।